बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम होम्योपैथिक डॉक्टर शेख मोहम्मद अदनान चिश्ती, सबक लेक्चरार फैज़ान होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज, लेक्चरार इब्न सीना होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज। तो दोस्तों, आज का मेरा जो मटीरिया मेडिका की जो सबसे बेस्ट मेडिसिन है वो है ब्रायोनिया। आज मैं आपको ब्रायोनिया की ख़ास से ख़ास अलामात और अपने 22 साल तजर्बे के मुताबिक इसकी बेहतरीन अलामात आपको बताऊंगा, जिससे आप फ़ायदा हासिल करेंगे इंशाल्लाह। ब्रायोनिया तमाम अलामात हरकत करने से तेज़ हो जाती हैं और बग़ैर हरकत के चुपचाप लेटने से अफाका रहता है, यानी कि रिस्टॉक्स के बरअक्स। मरीज़ दर्द वाली जानब लेटता है ताकि सांस की हरकत से तकलीफ़ ना बढ़े। जोड़ों की दर्दें, छूने और ज़रा सी हरकत करने से ज़्यादा, खुश्क खांसी और खांसने से छाती में दर्दें तेज़। चुनाचे मरीज़ छाती को थामे रखता है ताकि उसको खांसने से झटका ना लगे। औरतों में पस्तान पत्थर की मानद सख्त और पुरदर्द और हरकत से दर्दें बढ़ जाती हैं। मरीज़ा पस्तान को हाथों से संभाल कर चलती है ताकि झटका ना लगे। उठकर बैठने पर मतली और नकाहत, खुश्की, मुंह से लेके मक्कत तक खुश्की। मुंह और मक्कत की खुश्की की वजह से काफ़ी मिकदार में गिलास 1.5 गिलास पानी की प्यास ब्रायोनिया की ख़ास अलामात हैं। पखाना खुश्की की वजह से सख्त और स्याही माल जैसे जला हुआ हो, ज़ुबान सफ़ेद और खुश्क, दिमागी पर्दों में, फेफड़ों की बैरूनी झिल्ली में रतूबत पड़ना और सोजश, जिनमें चुभन दार दर्दें होती हैं। चुभनदार दर्दें झिल्लियों और जोड़ों में भी दर्द का बाइस होती हैं। दवा की मरकज़ी अलामात: हरकत से मरीज़ की हालत ख़राब हो जाना, सुकून और दबाव से बेहतर, ख़ास प्यास और चुभनदार दर्दें हैं। इसकी मददगार कौन सी अद्वियात हैं? रिस्टॉक्स, एलोमीना, सल्फर, अब्राटीनम, कालीकार्प, लाइकोपोडियम, सीपिया, नेट्रम्योर और इसके बाद अच्छा काम करने वाली एलोमीना, कालीकार्प और नेट्रम्योर अमूमन ब्रायोनिया की मुज़म्मन समझी जाती हैं। इस दवा के जो असरात को ज़ाहिर करती हैं वो है एकोनाइट, कैमोमिला, नक्सवमिका, कैम्फर, पल्साटिला, फेरमम्योर। फेरमम्योर बेहतरीन दाफ़िया असर दवा है। इसके बाद जो मेडिसिन नहीं देनी चाहिए वो है कलकेरिया कार्प। आपने कैंट मटीरिया मेडिका डॉक्टर जेटी कैंट के मटीरिया मेडिका से अहम अलामात आज सुनी। उम्मीद है आप दोस्तों, डॉक्टर हजरात और स्टूडेंट को इस मटीरिया मेडिका की दवाई से फ़ायदा पहुंचेगा और आप अपने मरीज़ों को इन अलामात के मुताबिक दवाई सेलेक्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है उनका शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं किया वो कर लें। अल्लाह हाफिज़।